दोस्तों आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ कैप्चा के एक मिनी ब्लूटूथ वायरलेस स्पीकर की। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्या कुछ खास है इस स्पीकर के अंदर। तो स्पीकर में क्या कुछ खास है देखते हैं। तो सबसे पहले अपन इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करते हम देखते हैं। तो इसके अंदर एक मिनी मिनी छोटा सा वायरलेस स्पीकर है, जैसे कि आप देख सकते हैं, और एक यूएसबी का केबल दिया गया है। यदि वायरलेस स्पीकर की बात करें तो इसमें एक यूएसबी का पोर्ट दिया गया है आपको, और एक पावर ऑन ऑफ की दी गई है, और यहाँ पे आप कार्ड को प्लग कर सकते हैं। लगाने के लिए, कार्ड लगाने के लिए स्लॉट दिया गया है। उसके अलावा पावर वॉल्यूम अप एंड डाउन करने के लिए ये कीज दी गई है। उसके अलावा ये चार्जिंग का पोर्ट दिया गया है। यहाँ पे आप यूएसबी केबल को लगा सकते हैं। ये साउंड है, यहाँ से साउंड का इफेक्ट आता है। और इसके इसका जो बॉटम भी काफ़ी स्मूथ दिया गया है, इसे आप इजीली रफली सरफेस पे रख सकते हैं। उसके अलावा मैं दिखाना चाहूँगा, इसमें एक एलईडी लाइट्स भी, रंग बिरंगे लाइट्स दी गए बेहतरीन, आप देख सकते हैं। ये काफ़ी रंग बिरंगे लाइट है जो कि इसमें आपको मिल जाएंगे एलईडी लाइट्स, आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको इसके बॉक्स के स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ ब्रीफ में। इसका जो चार्जिंग टाइम है का लगभग, इसको चार्ज होने में दो दो घंटे का समय लगता है। एक बार चार्ज में कर लेंगे तो आप इसे, इसका जो बैकअप है लगभग 5 घंटे का आपको बैकअप मिल जाएगा। तो ज़्यादा कुछ खास नहीं है इस स्पीकर में। अनबॉक्सिंग के लिए जो था मैंने आपको खास खास बता दिया है। यदि दोस्तों आपको जो वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए।